हेलो गाइस, गुड इवनिंग। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बिग फन GY430A1 पियानो। इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड भी जिसे हम कहते हैं। ठीक है, 4+ के लिए है। ये कीज है, इसमें टोटल 37, 8 टोन्स हैं, 8 राइम्स हैं, 8 परकुशंस हैं, 6 डेमोज हैं। बाकी वॉल्यूम, टेम्पो, एनिमल सॉन्ग एंड ऑल etc। गाइस, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा तो इसकी ओपनिंग करते हैं आज और देखते हैं टेस्ट करके कैसे काम करता है। सील्ड है, मैंने अभी तक इसको खोला नहीं है। आप ही के सामने इसको अनसील्ड करूँगा। इधर से भी सील्ड है, वैसे एक साइड से ही हो जाएगा काम। ठीक है, मैं इसको करता हूँ अनसील्ड। ये तो गाइस उल्टा निकला है, कंपनी ने उल्टा ही रख के दिया है मुझे। गाइस, इसकी लुक्स आप देख सकते हैं कैसी है। ये हमारा पियानो है, इसके साथ मिली है चार्जिंग केबल और एक मिला है हमें माइक। तो क्वालिटी दिखा देता हूँ केबल की। वही नॉर्मल है जो तो इसके साथ आती है। आप इसका माइक देख लेते हैं एक बार। माइक को बड़े सिक्योरिटी के साथ इन्होंने बंद किया हुआ है, देख लो। दोनों तरफ साइड स्क्रू लगे हुए हैं, कोई चोरी ना कर ले इसको। निकलेगा ही नहीं जब तक स्क्रू नहीं खोलेंगे ना। पहले इसको निकाल के साइड में रख देता हूँ ताकि इजीली स्टैंड होता है। स्क्रू भी बहुत टाइट है इसका। मतलब बड़ा ही खतरनाक भी बना है इसका डिजाइन भी पियानो का। गाइस, ये हो गया इसका माइक अलग। इसका माइक दिखाता हूँ आपको, क्वालिटी माइक की। ये माइक है, ये छोटी सी इसमें वायर है। ये पास से दिखाता हूँ। 3.5 mm वाली जैक है इसके साथ। और ये हमारा पियानो है, इसके ऊपर कीज दी हुई है, आप देख सकते हैं। जो बटन है उसको अच्छी तरह से सिग्निफाई भी किया हुआ है, क्या बटन किस काम के लिए आएगा, आप देख सकते हैं। ड्रम पैड, वायलन, जायलन। और इसमें एनिमल्स की भी आवाज है, डॉग, फ्रॉग, डक, बर्ड। इसमें रिकॉर्डिंग भी, स्टॉप, प्ले, रिकॉर्ड, डेमो वन, डेमो बी, डेमो ए बी सी। ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। T1 वाली जो सीरीज है, T1 से पियानो है, T2 से ऑर्गन, वायलन, ट्रम्पेट, बैंजो, बेल, विजिफोक्स, गिटार। मैं पास से दिखा देता हूँ एक बार। T1 के अगर जो हम कीज प्रेस करेंगे तो ये सारे ऑप्शंस इसमें चलेंगे। ठीक है, इसी तरह से राइम्स हैं, 8th राइम है, यहाँ पर उनके नाम है और ये इसके बटन्स हैं, आर से मेंशन है। ये वॉल्यूम है इसका, नहीं ये इसका वो है, टेम्पो है, ये वॉल्यूम। ये स्पीकर्स हैं, ये पावर का बटन है। क्वालिटी अच्छी है बटन की। बाकी तो और अभी प्ले करते हैं फिर पता लगेगा। ये इसकी बैटरी के लिए जगह दी हुई, बैटरी लगा लेता हूँ। पहले इसको ओपन कर लेता हूँ, देखते हैं कौन सी बैटरी है इसके अंदर। गाइस, इसमें बैटरी तो नॉर्मल ही है, AA की बैटरी है।
ठीक है गाइस, मैं बैटरी लगा रहा हूँ। तो इसको बैटरी लगाते हैं फिर करते हैं चेक। देख सकते हैं 3 बैटरी है, ज़्यादा बड़ा काम नहीं है। तीनों बैटरी मैंने लगा दी है। अब मैं इसको करूँगा फिक्स। स्क्रू ड्राइवर, सॉरी गाइस, फिक्स कर देंगे अच्छे से। गाइस मैंने इसको कर दिया टाइट और इसको करते हैं चेक। सीधा कर दिया, ये देखिए ना, ये तो ऑन हो चुका है। ये ऑन है, ये नीचे प्रेस हो जाएगा। ये अभी ऑन कर लिया मैंने इसको। अब करते हैं इसकी टेस्टिंग। देखिए मैं कोई म्यूजिशियन तो हूँ नहीं, मुझे ना ही कोई सॉन्ग आता है। आवाज बड़ी बहुत प्यारी आ रही है इसकी। ब्लैक वाले भी इसके वर्किंग है। और ये वाइट, देख रहे हैं, ये दिखा चुका हूँ गाइस। ऊपर के बटन चेक करते हैं एक बार। ये वॉल्यूम का बटन काम कर रहा है। ये तेज हो गई और ये आवाज कम हो गई, बिल्कुल साउंड कम हो चुका है। ठीक है, अब क्या करते हैं हम इसको। तो गाइस पहले हम T1 पे चेक कर दें। T1 पे, और जब इसको T1 पे रखेंगे तो T1 पे चलेगा हमारा नॉर्मल पियानो। ठीक है, और नेक्स्ट है जी T3 पे है वायलिन। मैंने T3 कर दिया है। आ रही ना प्रॉपर वायलिन की आवाज। अब T8 पे करके देखते हैं। गिटार, ठीक है गाइस। और ये रिदम है इसकी। R1 पे रॉक, देख रहे हैं, मल्टी वर्किंग कर रहा है। ये मैंने पावर ऑफ कर दिया तो ये बंद हो गया। यहाँ से आप कुछ भी लगा सकते हैं। R4 पे मैं अगर जो प्रेस करूँगा फिर डिस्को, ठीक है। R7 पे करूँगा सांबा। अलग अलग रिदम आ रही है, जो म्यूजिशियन होगा उनको समझ आ रही होगी, हमारे को तो इतना नॉलेज नहीं है इसकी। ये देखिए, ये डेमो बटन है इसकी। तो गाइस इसका माइक लेते हैं, माइक टेस्ट करते हैं, मजा आएगा। ठीक है, मैं इसके जैक्स के बारे में बता देता हूँ क्या क्या है। ये चार्जिंग का पोर्ट है, डी टाइप 5 वोल्ट। ये माइक के लिए। USB सिर्फ डमी है, कुछ नहीं है इसके अंदर। आप देख सकते हैं। माइक लगाता हूँ, टेस्ट करते हैं।
तो अगली आवाज होगी मेरी। ये देखिए आ रही ना आवाज, ये इसी में से आ रही है आवाज। ये देखिए, हेलो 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 डियर ऑल, प्लीज सब्सक्राइब द टॉय स्टोर, प्लीज सब्सक्राइब द टॉय स्टोर चैनल। तो गाइस आप मुझे बताएंगे आपको कैसी लगी इसकी अनबॉक्सिंग। ठीक है गाइस, तो इसको हटा देता हूँ, काम अच्छा कर रहा है नो डाउट। तो गाइस इसको भी कर देता हूँ off। ठीक है, मैं एक बार पूरा इसका रिव्यू दोबारा दिखा देता हूँ आपको चारों तरफ से। ये इसकी कीज हैं, इसके बटन है, टोटल फंक्शंस मैं बता चुका हूँ आपको, जो मेन फंक्शंस हैं। ये दो स्पीकर्स हैं, पावर बटन हो गया, दो जैक हैं डी टाइप, माइक यूएसबी कुछ नहीं है, डमी होता है। ठीक है, और उसके बैक साइड में ये आपका माइक के लिए स्पेस दिया हुआ है। यहाँ पर बैटरी लगेगी डबल ए की, 3 बैटरी लगेगी, और कुछ नहीं है इसके अंदर। जो भी था मैंने आपको दिखा दिया है, एक एक चीज़ आपको दिखा दी, समझा दी। बॉक्स के अंदर हमारे को मिला है सिर्फ ये इसका माइक मिला है, और एक इसकी यूएसबी चार्जिंग। तो गाइज आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं आपको अनबॉक्सिंग कैसे लगी, और अनबॉक्सिंग के लिए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ठीक है गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। ओके, थैंक